कहानी जारी है जी। यहाँ बहुत ज़्यादा टिक्स हैं, ये जो जगह है ना, और स्पेशली ये जो घास है। सो व्हाट आई डिसाइडेड इज़ कि मैं यहाँ से मूव होता हूँ। जहाँ पे पीछे ट्रैक था ना, जहाँ घास नहीं है ज़्यादा, वहाँ चलते हैं। कल जब हम जंगल में जाएंगे तो हम टार्प वगैरह नीचे बिछाएंगे और स्प्रे करके जाएंगे। मेरे पास आज स्प्रे नहीं है, सो मेरा दोस्त ले आएगा, फिर वो स्प्रे करेंगे। लेकिन यहाँ पे इतनी टिक्स हैं एंड दैट कैन बी डेंजरस, सो आई डोंट वांट टू टेक अ चांस। यहाँ से रैप अप करते हैं, गाड़ी दोबारा लगाते हैं। मैंने सब कुछ अनपैक किया था, मैंने दोबारा पैक कर दिया है और अब हम गाड़ी लगाते हैं और आगे चलते हैं। चलें, ये कहानी जारी रखेंगे आगे।